हेलो गाइस, आज हम खाएंगे होममेड मैक्रोनी। तो ये है होममेड मैक्रोनी मैक्रोनी। जो कि मैंने बनाई है और शायद बहुत ही स्पाइसी होने वाली है या थोड़ी सी स्पाइसी है। तो चलो खाना शुरू बट करते शक्ल हैं। तो बहुत अच्छी लग रही है इसकी। हाँ, तो चलो खाना शुरू करते हैं। ये देखो मैक्रोनी कुछ ऐसी दिख रही है। टेस्टी है बहुत। साथ में चाय भी चल रही है क्योंकि ये हमारा इवनिंग स्नैक्स है। कैसी बनाई है मैंने? बहुत अच्छी बनी हुई है। मैक्रोनी ज़्यादातर वो क्रीमी क्रीमी होती है, तुमने बहुत स्पाइसी बनाई है। क्रीम तो उसमें डिफरेंट टाइप से है। क्रीम डाली नहीं है, वो पास्ता होता है। अच्छा, मैक्रोनी इसी कहते हैं। इसको क्या करा है, बॉईल करके फिर फ्राई करिए। बहुत सारा है। सो मम्मी ने अपना फिनिश कर चुका है और मम्मी जीत चुकी है। और मम्मी जीत चुकी है। हाँ, बना बना बहुत अच्छा था, इसमें नो डाउट। ओके, आज मैंने पहली बार इसके हाथ की बनी चीज़ खाई है। पहली बार खाई है। ये वाली चीज़ पहली बार खाई है। और तो चीज़ें बनाती रहती है, लेकिन ये वाली चीज़ इसने पहली बार बनाई है और बहुत अच्छी बनाई है। ओके, सो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियोस में। लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलना। मिलते हैं ब्रेक के बाद। बाय। बाय।